हेलो दोस्तों, क्या आप भी ट्रांसफार्मर बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं? सेकेंड हैंड ट्रांसफार्मर बनाइए और मार्केट में सेल कीजिए दोस्तों। आप बहुत अच्छा प्रॉफिट मतलब कि पैसा कमा लेंगे। मतलब कि 500-600 या 1000 2000 या 5000 आप कमा सकते हैं, जैसा आपका मार्केट में बिकेगा। ये आप ट्रांसफार्मर रिपेयर कर लेंगे दोस्तों, तो ये 100% आप लोग पैसा कमा सकते हैं रिपेयर करके। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा ही वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, मेरा चैनल पे डेली अपलोड होता है। ठीक है, इसका पूरा वीडियो चाहिए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। और ये भारी चीज़ नहीं है दोस्तों, आप लोग कर सकते हैं। ये कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।